हेलो दोस्तों, एक इलेक्ट्रॉनिक वर्ल्ड में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हो हमारे पास एम्पलीफायर आया रिपेयर होने के लिए, क्लास ए एम्पलीफायर है। तो इसमें दोस्तों ट्रांसफार्मर भी लगे होते हैं आउटपुट के लिए, और मैं आपको एक बार इसे चला के दिखा देता हूँ सीरीज बोर्ड में। तो यहाँ पर आप देख लीजिए कुछ इस तरीके से प्रॉब्लम है। ठीक है दोस्तों, आपने इसमें प्रॉब्लम देख ली होगी। तो दोस्तों जैसे कि हम इसकी आवाज़ कुछ भी मंद या तेज़ कर रहे हैं, इसमें बस सी सी आवाज़ हो रही है, यानी कि जर सी आवाज़ जो हो रही थी इसमें वही आ रही है। फिलहाल दोस्तों हमारी क्या दिक्कत हो सकती है? ये तीनों जो वॉल्यूम है यहाँ पर आप देख सकते हो, बेस, ट्रेबल और यहाँ पर मेन वॉल्यूम जिसे बोलते हैं मास्टर। तो दोस्तों हमें यहाँ पर इसे ये जो तीनों वॉल्यूम है इन्हें चेंज करनी होगी। फिर हम देखते हैं कि ये प्रॉब्लम हमारी सॉल्व होती है नहीं होती है। तो हमें दोस्तों इस प्रॉब्लम को आपको सॉल्व करने के लिए क्या करना होता है? ये जो वॉल्यूम रहती है तीनों, बेस, ट्रेबल और इसकी, ये तीनों को आपको यहाँ पर खोलना पड़ता है और दूसरे वाली नई आपको डालनी पड़ती है, यानी कि वॉल्यूम। तो दोस्तों ये जो टोन होते हैं, ये जिन्हें वॉल्यूम बोलते हैं, हम इन्हें टोन भी बोलते हैं। तो दोस्तों ये 100 के की होते हैं, ठीक है। तो आप इनमें 100 के की इसमें डालिए, जो कि हमारे दोस्तों 3 पिन की रहती है टोटल। एक ग्राउंड होती है और बीच वाली आपकी आउटपुट होती है और तीसरे वाली इनपुट होती है, ठीक है। तो हमें दोस्तों जो हमारी मास्टर रहती है वो तो ग्राउंड और आउटपुट में ही होती है, और जो हमारे ये रहती है बेस और ट्रेबल, बस सिर्फ इनमें ऐसे ही लेफ़्ट राइट करके हम इसमें यानी कि वॉल्यूम के तार लगा दिए जाते हैं। तो फाइनली पहले मैं इसे खोल लेता हूँ। जो ये एम्पलीफायर रहता है दोस्तों, ये आगे की पैनल की साइड से खुलता है और तभी ये पूरा रिपेयर हो पाता है, क्योंकि ये जब भी तो वॉल्यूम खुलेगी जब हमारा दोस्तों पैनल बिल्कुल अच्छी तरीके से खुल जाएगा। तो हम इसे जल्दी से खोल लेते हैं और फिर आपको दिखाते हैं कि इसे कैसे कैसे चेंज करना है और कैसे इसे ठीक करना है। तो वीडियो को दोस्तों लास्ट तक देखना, तभी अच्छे समझ में आने वाली है। और दोस्तों हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, और कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है। साथ में बेल आइकन प्रेस कर लेना, जिससे कि दोस्तों आपको इलेक्ट्रॉन से रिलेटेड न्यू वीडियो मिलती रहे डेली। तो अब हम इसे पहले पैनल को खोल लेते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था, पैनल को खोलने के लिए दोस्तों हमारा पूरा ही खोलना पड़ता है इसे, ठीक है। अगर वॉल्यूम चेंज कर रहे हो तो आगे से हमें पूरा ही खोलना होता है, क्योंकि किसी किसी एम्पलीफायर में दोस्तों पैनल ही बिल्कुल पैक कर दिया जाता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर दोस्तों इसे वाटसेल से खोल लेता हूँ। तो यहाँ पर हमने इसे निकाल लिया। अब हम दोस्तों कैसे करेंगे कि हम पहले तीनों वॉल्यूम को यहाँ पर खोल लेते हैं, ठीक है। तो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ इसे खोल के। तो तीनों वॉल्यूम को हमने यहाँ पर खोल लिया है, और जैसे जैसे दोस्तों आप इसे हटा रहे हो, यानी कि वायर भी अगर आप हटाते हैं तो आप ऐसे लगा सकते हो। अगर आपने यहाँ पर तार उल्टे लगा दिए तो दोस्तों वर्क करेगा उल्टा ही। और अगर आपने यहाँ पर नहीं पता है इसका, तो आपको फिर पीछे की साइड से जो इसका ऑडियो बोर्ड रहता है, यानी कि बोर्ड में से देखना होगा, जिसमें आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कैपेसिटर। तो फिलहाल मैं दोस्तों फोकस करते हैं पहले इसे रिपेयर करने की, ठीक है दोस्तों। तो तीनों वॉल्यूम को यहाँ पर जल्दी से इन्हें खोल लेते हैं, और यहाँ पर हमारा दोस्तों ये पैनल की साइड से ये खुलता है तीनों वॉल्यूम। तो पैनल को पहले खोलना ज़रूरी है। अगर ऐसा हमारे पास एम्पलीफायर आता है तो इसे यहाँ से हमने खोल लिया तीनों वॉल्यूम। अब दोस्तों मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। हमारे पास सेम ऐसी वॉल्यूम है, जो कि दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ठीक है। देख सकते हो बिल्कुल गोल है। तो यहाँ पर इसकी जो नोब थी वो गोल थी, और यहाँ पर देख सकते हो ये वाली भी हमारी बिल्कुल गोल है। तो दोस्तों इसमें टोटल 6 दे रखे हैं और इसमें दोस्तों 3 दे रखे हैं। तो इनके कैसे करने हैं? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो शुरू के 3 रहते हैं उसमें लगाने, और चाहे पीछे की साइड में लगा लीजिए, बस लगाने आपको एक में ही है, आपको दोनों में नहीं लगाने। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो इसमें सिर्फ 3 का ही है, और यहाँ पर दोस्तों 100 के का है। तो फिलहाल दोस्तों हम इसे लगाने की कोशिश करते हैं और फिर आपको फाइनली दिखाते हैं, ठीक है। तो जैसे कि मैं आप देख सकते हो इसमें कैप भी लगी हुई है। अगर हमारे पास सेम वॉल्यूम होती तो हम सेम लगा देते, और जो ये दूसरे वाली वॉल्यूम है आप देख सकते हो, हमारे पास जो दोस्तों दूसरे वाली जो वॉल्यूम है, इन्हें पहले तीनों को आराम से यहाँ पर खोल यानी कि कनेक्शन कर लेते हैं, ठीक है। तो कनेक्शन में अभी आपको दिखाता हूँ कैसे कैसे करना है। थोड़ा सा मैंने कैमरा आपके दिखाने के लिए यहाँ पर किया है, जिससे कि दोस्तों आपको पता चल जाए, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, मैं थोड़ा सा इसे पहले हम देखते हैं वाटसेल बिल्कुल अच्छी तरह से आता है या नहीं आता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो वाटसेल बिल्कुल अच्छी तरह से यहाँ पर चढ़ रहा है। तो पहले ये देख लेना होगा, क्योंकि वाटसेल भी दोस्तों इनके अलग आते हैं। तो फिलहाल दोस्तों हमने यहाँ पर वाटसेल को बिल्कुल अच्छे तरीके से लगा दिया है, और आप देख सकते हो यहाँ पर बिल्कुल सही तरीके से लग गया है, ठीक है। तो तीनों जो कनेक्शन रहते हैं, इन्हें तीनों को हमें यहाँ पर बिल्कुल अच्छे तरीके से करना है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ इन्हें तीनों कनेक्शन को करके।
तो जैसे जैसे मैंने दोस्तों आपको बताया, पहले आपको एक वॉल्यूम के कनेक्शन हटाने फिर इसमें लगाने हैं, जिससे कि दोस्तों आपको याद रहे कि हमारे दोस्तों ये वॉल्यूम के कनेक्शन यहाँ पर फाइनली ऐसे होंगे जैसे हमने दिखाए हैं। ठीक है, तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ एक बार इसे करके कनेक्शन को। तो इस वजह से कहता हूँ दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखना, तभी अच्छे समझ में आएगी। तो कनेक्शन की भी आप दोस्तों देख सकते हो, अगर आपका यहाँ पर कनेक्शन आप भूल जाते हैं तो आप मेरी वीडियो देख के कर सकते हैं, अगर यही क्लास है एम्पलीफायर आता है रिपेयर होने के लिए। ठीक है, तो अभी मैं फाइनली आपको दिखा देता हूँ इसके कनेक्शन करके, तो कैसे कैसे करने हैं अभी मैं ये भी दिखाऊंगा। ठीक है, तो अभी पहले नोक प्लस से यहाँ पर कस लेते हैं इसे वॉल्यूम को अच्छे तरीके से, जिससे कि बिल्कुल टाइट हो जाए, और नोब के साथ जैसे कि हम इसे वॉल्यूम को तेज़ करते हैं हमारे दोस्तों बढ़ाने पर हमारी वॉल्यूम ना घूमे। तो इस वजह से दोस्तों थोड़ा बिल्कुल टाइट करना लेना है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर अभी बिल्कुल घूम रही है। तो यहाँ पर अभी नोक प्लस से इसे टाइट करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर आप देख सकते हो नोक प्लस से हम इसे टाइट करते हैं बिल्कुल अच्छे तरीके से। ठीक है, तो यहाँ पर टाइट हो चुकी है। अब हमें दोस्तों तीनों पे जो मैंने आपको बताया था, तीनों को यहाँ से निकालने के बाद, ठीक है दोस्तों, और मैं अभी आपको एक बार दिखा देता हूँ। तो यहाँ से हमने इसका ग्राउंड हटाया, फिर हमारे दोस्तों आउटपुट है, फिर हमारी इनपुट है। तो यानी कि हमारे दोस्तों ये बेस और ट्रेवल में तो रहते नहीं है, लेफ़्ट राइट ऐसे लग जाते हैं जैसे कि हमने आपको 3055 में दिखाया था। बस ग्राउंड और लेफ़्ट राइट हमारे होते हैं मेन वॉल्यूम में, जिसे हम दोस्तों मास्टर वॉल्यूम यानी कि मास्टर के नाम से भी जानते हैं। तो फिलहाल दोस्तों मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ इसे। ठीक है, बीच वाला भी हमने ऐसे लगा दिया। तो जैसे जैसे दोस्तों हम इसे वायर को हटाते हैं, ऐसे फाइनली हम इसे लगा दे की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो बिल्कुल अच्छी तरीके से लग चुका है। तो ऐसे दोस्तों दूसरे वाली वॉल्यूम लगानी है, और सेम आपको यहाँ पर दोस्तों नंबर देख लेना है कि नंबर कौन सा है। आपका 50 के हैं तो 50 के लगाइए, अगर 100 के हैं तो 100 के लगाइए। तो यहाँ पर दोस्तों उसके हिसाब से यहाँ पर लगाना है। वैसे 47 के की आती है या आपकी ज़्यादातर 100 के की आती है, तो 47 की जगह आप 100 भी लगा सकते हो, या 100 की जगह 47 भी यहाँ पर के में लगा सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर इस वाले को भी लगा लेते हैं ऐसी, जैसे मैंने आपको दोस्तों पहले वाली दिखाई थी। तो फाइनली मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ इसे लगाने के बाद। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस वाले को भी हम ऐसे लगाएंगे। पीछे वार्सल लगाना इस वजह से ज़रूरी है, जिससे कि दोस्तों इनकी नोब ज़्यादा बड़ी है, और जो पहले थी वो अपने हिसाब से थी जिसने भी बना रखा था, तो इस वजह से हमें वार्सल लगाने की यहाँ पर ज़रूरत पड़ रही है। तो एक पीछे की साइड वार्सल लगाएंगे, एक आगे की साइड। ठीक है, तो फाइनली अभी मैं आपको एक बार लगा के दिखा देता हूँ जल्दी से दूसरे वाली वॉल्यूम भी। तो दोस्तों कनेक्शन जैसे हमने इसके करे थे, ऐसे हमारे दोस्तों दूसरे वाली के होंगे, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। ठीक है, फाइनली मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ ये वाला भी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस वाले को भी मैं अभी आपको फाइनली दिखाता हूँ। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर टाइट हो चुका है, तो बिल्कुल अच्छी तरह से टाइट हो गया है। तो अब हमें दोस्तों इसके भी कनेक्शन जैसे मैंने आपको दिखाया था, अगर आप पहले वॉल्यूम के कर रहे हैं तो पहले वॉल्यूम के वायर हटाइए, क्योंकि आपको यहाँ पर रिस्क नहीं लेना। रिस्क किस बात का होता है दोस्तों, कि आपको फिर बॉडी देखना होता है खोल के कि हमारे दोस्तों कौन सा वायर कहाँ जा रहा है, तो उसमें बहुत देर लग जाती है। तो इस वजह से दोस्तों पहले आपको, अगर वॉल्यूम चेंज कर रहे हैं तो वॉल्यूम को पहले आपको हटा रहे हैं, तो पहले ही आपको वॉल्यूम ही दूसरे चेंज करना है, यानी कि दूसरे में नहीं लगना है, पहले में ही आपको यहाँ पर फिलहाल आपको यहाँ पर कनेक्शन करने हैं। ठीक है, कभी आप ये समझ लोगो कि सारे के वॉल्यूम के कनेक्शन डाल लेते हैं और फिर आप भूल जाते हो तो बाद में, तो फिर दोस्तों वो उसमें दिक्कत हो जाती है। तो अब जैसा कि मैंने पहले में हटाया था तो पहले की कनेक्शन करे, अब मैं दूसरा हटा रहा हूँ तो दूसरे की कनेक्शन होनी चाहिए, यानी कि तीसरे की नहीं होनी चाहिए उसी साइड। ठीक है दोस्तों, तो अब आप देख लीजिए, पहले मैं आपको कनेक्शन करके दिखा देता हूँ। सेम ही है ये भी, पहले हमारा दोस्तों ब्लैक है, फिर हमारा ब्राउन है, और फिर हमारा रेड है। तो ऐसे हमारे दोस्तों तीनों के कनेक्शन है, जो भी हमारे दोस्तों एक तो मास्टर है, एक बेस है, और एक हमारा ट्रेबल कनेक्शन है। तो फाइनली दोस्तों मैं आपको एक बार इसके भी दिखा देता हूँ करके, मास्टर वॉल्यूम के, यानी कि जो मेन वॉल्यूम होती है इसके। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये भी हमारा हो चुका है कनेक्शन। अब दोस्तों तीसरे वॉल्यूम की बारी है। अब हमें दोस्तों तीसरे वॉल्यूम को कैसे लगाना है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो फाइनली दोस्तों अभी पहले थोड़ा सा ये जो वायर है यहाँ पर हमारे बिल्कुल अच्छे तरह से यहाँ पर नहीं लगे पाए हैं, तो इन्हें वायर को भी हम यहाँ पर लगा लेते हैं। ठीक है, तो अभी सही से नहीं लगे थे अभी वायर, तो हम इसे बिल्कुल अच्छे तरह से लगा के अभी फाइनली आपको चेक कराएंगे कि हमारा दोस्तों चलता है नहीं चलता है। क्योंकि वैसे ज़्यादातर अगर ऐसी प्रॉब्लम आती है
यानी कि आवाज़ कर रहा है, फिर भी हमारे दोस्तों ये वाली प्रॉब्लम आ रही है। तो अब दोस्तों इस वाली प्रॉब्लम को आपको क्या करना है कि आपको वॉल्यूम ही चेंज करके देखने हैं पहले, क्योंकि ऐसा हो जाता है दोस्तों कार बनाने की वजह से ये दोस्तों दिक्कत करते हैं ज़्यादा ही। तो ऐसे ही हमें दोस्तों तीसरा वाला वॉल्यूम जो मैंने आपको बताया था, ये हमारे दोस्तों मैन है, ये मैन है। तो हमें दोस्तों इस वाले को देख लेना है। अभी मैं आपको एक बार दिखाता भी हूँ इसे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो तीसरे वाला भी हमने यहाँ लगा दिया है। तो ऐसे दोस्तों इसमें वार्सल कसेंगे आगे की साइड, क्योंकि नोब ज़्यादा लंबी हो जाती है इस वजह से। तो अब मैं आपको एक बार इस वाले को भी दिखा देता हूँ फाइनली इसमें कनेक्शन करके। तो दोस्तों जो ये मेन वॉल्यूम होता है इनमें रहता है यानी कि पहले वाला ग्राउंड, फिर दोस्तों हमारा आउटपुट, फिर हमारा रहता है इनपुट, ठीक है दोस्तों। तो फाइनली अभी मैं आपको एक बार दिखाता हूँ। फाइनली देख सकते हो आप बिल्कुल अच्छे तरह से तीनों के कनेक्शन यहाँ पर हो चुके हैं जो भी मैंने आपको दिखाया अब तक, ठीक है दोस्तों। तो तीसरे वाले के भी अभी मैं बिल्कुल करके दिखा देता हूँ कनेक्शन अच्छी तरह से। तो पहले तो हमें टाइट ही करनी होगी, क्योंकि ये हमारी लूज होगी तो हमारे दोस्तों दिक्कत बन सकती है, वायर भी हमारे तोड़ सकती है, या फिर कस्टमर भी कह सकता है तो आपने कैसे करके दी। तो हमें दोस्तों बिल्कुल अच्छी तरह से टाइट करनी है, अपनी तरफ से बिल्कुल 100% देना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बिल्कुल ये सावधानी रखनी है कि कुछ भी चीज़ आपको दोस्तों लूज नहीं रहने देनी है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो, अभी मैं इस वाले को भी कस लेता हूँ और फिर फाइनली आपको दिखाता हूँ इसे करने के बाद, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो तीसरे वाली वॉल्यूम भी यहाँ पर लग चुकी है, ठीक है दोस्तों, बिल्कुल टाइट हो चुकी है। तो अब हमें दोस्तों तीसरे वाले वॉल्यूम का भी ऐसी कनेक्शन करने हैं जैसे मैंने पहले की दिखाई आपको। तो यहाँ पर हमने पहले यहाँ से हटा रखे हैं, यानी कि ये अभी दूसरे वाले वायर का हटाया है, यानी कि दूसरे वाले वॉल्यूम का। तो तीसरे वाले के भी अभी मैं आपको एक बार करके दिखाऊंगा। तो सेम जैसे मैंने आपको दोस्तों पहले में और दूसरे में दिखाया, ऐसे दोस्तों हमारे तीसरे वाले को मैं भी आपको ऐसे दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो वही है, ब्लैक है, इसमें रेड है और फिर रेड है। तो वही है दोस्तों जो हमारे कार्ड पे से आ रहे हैं फिर उसमें लग रहे हैं, तो सेम ही है, ठीक है दोस्तों। आप देख सकते हो ये हमने कनेक्शन हटा दिए हैं। अब दोस्तों हमने जैसे इसके कनेक्शन हटाए हैं ऐसे हमें दोस्तों इस वाले में करने हैं। तो कुछ दोस्तों इसमें कनेक्शन हमारे सेम होते हैं, जैसे कि हमारे 3055 में, और इसमें भी हमारे दोस्तों सेम ही है। तो फाइनली दोस्तों आपके कनेक्शन यहाँ पर ऐसे होने हैं जैसे हमारे दोस्तों 3055 वाले में होते हैं। बस थोड़ा दोस्तों इसके जो यहाँ पर ट्रांसफार्म लगाया रहता है क्लास ए एम्पलीफायर में, तो इनमें दोस्तों ट्रांसफार्म होता है आउटपुट के लिए। आउटपुट कौन से दोस्तों, जिससे हमारे स्पीकर बजते हैं, तो इनका कुछ अलग ही सिस्टम होता है। तो मैं अगली वीडियो इस पर बनाऊंगा कि हमारे दोस्तों ये क्यों लगाया जाता है, ठीक है दोस्तों। अभी आप पहले इसका देख लीजिए फॉल्ट को, और फिर मैं आपको यहाँ पर फाइनली इसे चला के दिखाऊंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमने वॉल्यूम तीनों को लगा दिया और कनेक्शन भी बिल्कुल अच्छी तरह से कर दिए हैं। अब फाइनली अब इसकी चलाने की बारी है। तो अब हम आपको एक बार दिखाएंगे इसे चला के, यहाँ पर हमारा दोस्तों चलता है या नहीं चलता है। तो वैसे तो हमारे दोस्तों हमने बिल्कुल अच्छी तरह से यहाँ पर लगा दिया है जो भी हमारे कनेक्शन होते हैं। अब हमें दोस्तों इसे चलाते हैं अभी फाइनली। तो इन्हें सबको यहाँ से अलग हटा के और फाइनली अभी मैं आपको चला के दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप बिल्कुल अच्छी तरह से कर दिए कनेक्शन। अब आप देख लीजिए मेन वॉल्यूम यानी कि मेन लीड जो है इसकी एम्पलीफायर की, वो लगा के दिखा देता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो हमने एम्पलीफायर की मेन लीड लगा दी है और जो कि हमारे दोस्तों इसमें लाइट भी आ चुकी है। तो फाइनली आप देख सकते हो अब आवाज़ जो थी हमारे दोस्तों वो नहीं है जो पहले थी, ठीक है। यहाँ पर अभी मैं ब्लूटूथ कनेक्ट करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों आपने देख लिया होगा तीनों वॉल्यूम बिल्कुल अच्छी तरह से वर्क कर रही है जैसे कि हमने आपको दिखाया। तो आई होप गाइस आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम, जय हिंद।